हेलो गाइस, अगर आप भी पबजी यूज़र है और आपका भी पबजी खेलते वक्त माइक ग्लिच होता है तो सिंपली आपको दो ट्रिक बताऊंगा। एक है वीपीएन और एक है विदाउट वीपीएन। तो सबसे पहले चलते हैं विदाउट वीपीएन। आपको सेटिंग में आ जाना है। यहाँ पे आपको सर्च में सर्च कर लेना है प्राइवेट डीएनएस। सिंपली यहाँ पे 1 मिनट, प्राइवेट डीएनएस। तो प्राइवेट डीएनएस करके देख सकते हैं, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। फिर से यहाँ पे एक दिखेगा प्राइवेट डीएनएस, उसके अंदर चले जाओ। प्राइवेट डीएनएस जो सबसे नीचे है, उसके बाद यहाँ पे 3 हो गए, ऑटो और ऑफ। तो यहाँ पे आपको सिंपली कॉन्फ़िगर पे क्लिक करना है और यहाँ पे लिखना है dns.google। और गाइज dns.google जो है वो सारा स्मॉल लेटर में लिखना है। dns डॉट सॉरी, यहाँ पे सब स्मॉल लेटर में लिखना है dns.google। तो 1 मिनट हाँ, तो ये हो गया है। सिंपली आपको बैक आ जाना है और इसके बाद आपको सिंपली बैक करके आपको पबजी ओपन कर लेना है। इससे आपका माइक वर्क करना शुरू कर देगा। और अगर ये ट्रिक आपको काम नहीं करती है, ये मेरे डिवाइस में तो काम करती है, तो आपको नेक्स्ट ट्रिक बताता हूँ। डीएनएस की तरफ चलते हैं। तो गाइज ये वीपीएन नहीं है, डीएनएस जो ट्रस्ट डीएनएस है, इससे आपका पिंग कोई हाई नहीं होगा। तो आपको सबसे पहले जाना है प्ले स्टोर में। आपको दिखा देता हूँ, 1 मिनट। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना है और यहाँ पे सर्च करना है डीएनएस नहीं, ट्रस्ट डीएनएस। ओके, ट्रस्ट डीएनएस सर्च कर लेना है और आपको सिंपली पहले सर्च में आ जाएगा। यहाँ पे आपको सिंपली इसको इंस्टॉल कर लेना है। मैंने ऑलरेडी कर रखा है, इसकी रेटिंग भी देख सकते हैं, अच्छी है। इसको ओपन करके दिखाता हूँ। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे ये पैनल आ जाएगा सेम। यहाँ पे आपको जो रेड आइकॉन है इसको आपको कर देना है क्लिक। इसके बाद ये स्टार्ट हो जाएगा। ओके, और इसके बाद सिंपली इसको बैक करके आपको पबजी को ओपन कर लेना है। आपका माइक वर्क करना शुरू कर देगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आप चैनल पे नए हो तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर लेना।